क्या आपने कभी सोचा है क्या होगा अगर हम छींक को दबा दें या उसे रोकने की कोशिश करें? सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि छींक 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से रिलीज होती है। आप इसी बात से अंदाज़ा लगा लें कि अगर कोई चीज़ इतनी स्पीड से मूव कर रही है तो उसे रोकना कितना खतरनाक होगा। और जब आप अपनी छींक को रोकने की कोशिश करते हो तो आपके रिस्पिरेटरी सिस्टम पर 24 टाइम्स ज़्यादा प्रेशर लगता है, जो मे भी आपके ईयर ड्रम को फाड़ सकता है और आपकी आइज़ के ब्लड वेसल्स को भी बहुत नुकसान पहुंचा सकता है।